क्या तुमने यह सोचा कि जब हमें हिचकी आती है तो लोग क्यों कहते हैं कि आपको कोई याद कर रहा है, लेकिन क्या हिचकी सच में किसी के याद का सिग्नल है या फिर इसके पीछे कोई साइन छुपा है? अब देखो, असल में हिचकी तब आती है जब हमारे शरीर के डायफ्राम मसल अचानक सिकुड़ जाते हैं। डायफ्राम वो मसल है जो हमें सांस लेने में मदद करता है। जब ये अचानक स्पैम करता है तो हवा झटके से फेफड़ों में चली जाती है और वहीं से आवाज आती है हिक की, और डॉक्टर इसे इनवोलेंट्री रिफ्लेक्स कहते हैं, यानी ये आपके कंट्रोल में नहीं होता। तो अगली बार हिचकी आए तो शक मत करना कि क्रश याद कर रहा है, असल में वो आपका डायफ्राम ओवर टाइम कर रहा होता है। अब आप बताइए कि आप किस थ्योरी पे भरोसा करते हैं, क्रश वाली या फिर साइंस वाली?